Chalo, today we are going to start with acceleration in circular motion. And whenever we are going to talk about acceleration in circular motion, last lecture mein hum logon ne discuss kiya tha ki acceleration is divided into two parts, radial and tangential. Okay, and in a circular motion, if velocity is along, so exactly we discussed about this theta and we discussed about r. So r and theta are okay. Chalo, yo bahut ho gaya. Now focus over here in the session. Okay, so yeah, I'm trying to minimize that also. Okay, चलो अभी आवाज से ही काम चला लेते हैं, बिकॉज थोड़ा सा पंगा है, तो मतलब लेट्स फोकस ओनली हियर. चलो मजे में पढ़ते हैं. तो एक्सेलरेशन में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि एक्सेलरेशन जो है दो पार्ट में डिवाइडेड है. कभी भी एक सर्कुलर मोशन होता है तो एक रेडियल डायरेक्शन में है और एक टेंजेंशियल डायरेक्शन में है. तो एक बार जस्ट इसको जाके हम देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे. दिस डायरेक्शन इज नोन एज टेंजेंशियल डायरेक्शन. तो इसको हम बोलते हैं टेंजेंशियल डायरेक्शन और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं थीटा कैप से. ओके, सो दिस इज रिप्रेजेंटेड विद द थीटा कैप. वेयर एज दिस डायरेक्शन टुवर्ड्स द सेंटर इज नोन एज द रेडियल और सेंट्रीपिटल एंड दिस इज रिप्रेजेंटेड एज आर कैप. लास्ट लेक्चर में मैंने होमवर्क भी दिया था. ओके, सो थीटा कैप एंड आर कैप आर टू थिंग्स, वन अलोंग द टेंजेंशियल डायरेक्शन and one along the perpendicular direction. Okay, so we discussed what is the significance of A dot V, and lot of you gave me correct answer that this is nothing but this physical significance of this particular aspect is power per unit mass. So this is power per unit mass. Okay, so yes, lot of you gave, but today we are going to study a detail about A dot V and what does A dot V signify. So let's go ahead and see exactly what does A dot V signify. So सबसे पहले तो A dot V जो है instantaneous power per unit mass है. But apart from that, there is a great significance of that. अब एक example लेते हैं. For example, let's say this is velocity and acceleration जो है perpendicular to velocity है. So if acceleration and velocity are perpendicular to each other, then what will be A dot V signify? And guys, please concentrate on the session. No chat. मुझे चैट नहीं चाहिए, बिल्कुल सेशन पे कॉन्सेंट्रेट करो. एनी वन हु इज प्रिपेयरिंग फॉर एडवांस, दिस इज डेफिनेटली गोइंग टू इम्प्रूव योर रैंक लाइक एनीथिंग. तो आज का सेशन इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट. ओके, सो ए डॉट बी अगर हम इसकी बात करें, परपेंडिकुलर होगा तो क्या मतलब, दिस विल ए डॉट बी इज जीरो एंड दैट क्लियरली मीन्स दैट स्पीड इज कॉन्स्टेंट. मतलब जब भी ए डॉट बी इज इक्वल टू जीरो, इसका मतलब है एक्सेलरेशन वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है. और सर्कुलर मोशन में हमने देखा था, व्हेनेवर एक्सेलरेशन and velocity are perpendicular to each other, we always call this kind of circular motion as uniform circular motion. हमने ये कहा था, this was uniform circular motion. Okay, so yes, हाँ लिखने में थोड़ा सा lag है, कोई बात नहीं guys. ठीक है, now a dot v greater than zero. अगर a dot v greater than zero है, इसका मतलब क्या है, angle between a dot v क्या होगा, A dot V के बीच में जो एंगल है कुछ ऐसा होगा, वेलोसिटी इज दिस एंड एक्सेलरेशन इज दिस. दिस एंगल जो यहां पे ये दिया हुआ है, ये थीटा, दिस विल बी एक्यूट एंड हियर दिस सिग्निफाइज दैट द कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन व्हिच इज इन द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी, वो कंपोनेंट जो वेलोसिटी के डायरेक्शन में है, वो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड इंक्रीज करेगा और वी कैन से दैट द स्पीड विल इंक्रीज. सो व्हेनेवर A dot V इज ग्रेटर देन जीरो, इट सिग्निफाइज स्पीड विल increase. Okay, and similarly when a dot v is less than zero, then speed jo hai wo particle ka speed jo hai wo decrease hoga. Okay, so guys, class is not ended, it is going on. Okay, and the angle between velocity and acceleration is obtuse. Yes, rightly said. And Thalnayak, you are still here, great, great to see you. So acceleration aur v ke beech ka jo angle hai, this is obtuse and their magnitude will decrease. Obviously iska jo component hoga वो नेगेटिव डायरेक्शन में होगा और वो इसके मैग्नीट्यूड को क्या करेगा, वो इसके मैग्नीट्यूड को डिक्रीज करेगा. ओके, नाउ द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट आई एम गोइंग टू कवर हियर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट गाइस, राइट. नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट आई एम गोइंग टू कवर हियर इज, लेट्स टॉक अबाउट दिस ए डॉट यूनिट वेक्टर ऑफ वी. इसका मतलब क्या हुआ, आई कैन क्लियरली राइट डाउन दिस एज एक्सेलरेशन वेक्टर डॉट
मैग्नीट्यूड, सो वी कैन क्लियरली से यूनिट वेक्टर क्या होता है, यूनिट वेक्टर इज वेक्टर अपॉन मैग्नीट्यूड ऑफ दिस पर्टिकुलर वेक्टर, ओके, एंड दिस क्लियरली सिग्निफाइज दैट डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन, डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन और एक्सेलरेशन का वो मैग्नीट्यूड जो कि वेलोसिटी के डायरेक्शन में है. सो दिस सिग्निफाइज सिंपली आई कैन से दिस इज नथिंग बट टेंजेंशियल एक्सेलरेशन. एंड गाइज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस कॉन्सेप्ट विल बी आस्क्ड इन योर एंड मे बी आस्क्ड इन योर आईआईटी जेईई एडवांस. सो दिस इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. एंड यहां पे ध्यान से दो, ए डॉट वी का यूनिट वेक्टर का मतलब हो गया दिस इज टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, मतलब एक्सेलरेशन का दैट कॉम्पोनेंट विच इज इन द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी. एंड एक्सेलरेशन का कॉम्पोनेंट इन द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी इज वॉट, इट इज टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, ओके. एंड दिस आई विल आस्क यू अ क्वेश्चन एंड ऑल ऑफ यू गाइस आई वॉन्ट एवरी वन टू आंसर दिस. सो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन इज ए डॉट वी. नाउ एज वी सेड, हमने कहा था ए जो टोटल वेक्टर है ये कितना होता है, ए टोटल इज नथिंग बट ए टेंजेंशियल प्लस ए रेडियल. और अगर मुझे कभी ए रेडियल निकालना है तो कैसे निकालूंगा, ए रेडियल विल बी इक्वल टू अंडर रूट ऑफ ए टी स्क्वायर, अंडर रूट ऑफ ए टी स्क्वायर माइनस ए टेंजेंशियल होल स्क्वायर. एंड दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट. सो टिपिकली टेंजेंशियल एक्सेलरेशन इज ए डॉट यूनिट वेक्टर ऑफ वी. तो चलो इस पे क्वेश्चन कर लेते हैं. नाउ टेल मी व्हाट विल बी द आंसर गाइस, दिस इज वेरी सिंपल, यू कैन डायरेक्टली टेल मी द आंसर, ओके. चलो क्विकली आई एम जस्ट लुकिंग एट द चैट एंड वाई नेगेटिव बिकॉज प्रियांशी विल जस्ट टेल यू इन अ मिनट्स टाइम. ओके चलो इट्स अ मल्टीपल चॉइस आंसर सकर्षण हेमंत, इट्स अ मल्टीपल चॉइस आंसर एंड सकर्षण इज द फर्स्ट गाय टू आंसर इट करेक्टली. यस सी और डी, ओके गाइस, ग्रेट ऑल ऑफ यू, ऑसम. नो ए बी डी क्या दिया हुआ है, अ पार्टिकल इज एक्टेड अपॉन बाय अ फोर्स. लेट्स गो एंड सी, पार्टिकल ऑफ अ कॉन्स्टेंट मैग्नीट्यूड विच इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू वेलोसिटी. अभी हमने डिस्कस किया कि क्या होगा इफ इट इज परपेंडिकुलर टू वेलोसिटी. सो दिस इज एक्सेलरेशन एंड वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन जो है इसके परपेंडिकुलर है तो क्या हो जाएगा. ऑब्वियसली मैंने ये बोला था दिस इज अ केस ऑफ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन विच मीन्स स्पीड विल बी कॉन्स्टेंट. सो दिस विल बी कॉन्स्टेंट एंड ऑब्वियसली इट मूव्स इन अ सर्कुलर पाथ एंड काइनेटिक एनर्जी इज कॉन्स्टेंट. सो सी एंड डी इज द करेक्ट आंसर. काइनेटिक एनर्जी कॉन्स्टेंट क्यों है, बिकॉज मैग्नीट्यूड ऑफ वी इज कॉन्स्टेंट, ओके. एंड ग्रेट, समबडी आस्क्ड मी वाई माइनस, बिकॉज आई कैन से सिंपली ए टोटल इज इक्वल टू, बिकॉज दोनों परपेंडिकुलर टू ईच अदर हैं टेंजेंशियल एंड रेडियल. सो आई कैन से दिस इज इक्वल टू ए टेंजेंशियल होल स्क्वायर प्लस ए रेडियल होल स्क्वायर. और इसलिए अगर मैं दोनों साइड स्क्वायर कर दूं तो क्या हो जाएगा, ए टी स्क्वायर इज इक्वल टू ए टेंजेंशियल होल स्क्वायर प्लस ए रेडियल का होल स्क्वायर. एंड देयरफॉर ए रेडियल का होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए टेंजेंशियल ए टोटल माइनस ए टेंजेंशियल का होल स्क्वायर का अंडर रूट, ओके. आई थिंक यू ऑल हैव गॉट इट. सो लेट्स गो अहेड एंड एक्चुअली डू अ टफर प्रॉब्लम गाइस, ओके. चलो ये वाला क्वेश्चन करो. Anyone who is giving me the answer, correct answer, I will definitely send you a gift. Okay? Chalo, quickly. I'm taking some time. Ujjwal ne answer kiya hai 4. Aditya ne A. Rajaram C. Okay. Lot of you are answering. Physics wala has answered 2. Great. Chalo. Bahut badhiya. Mazedar. Theek hai? And let me just tell you guys.
दिस इज अ वेरी वेरी सिंपल, इफ आई टेल यू लुक्स लाइक वेरी टफ, नाउ नो चैट। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, वी एक्स और वी वाई दिया हुआ है, एक्स और ए वाई दिया हुआ है, रेट ऑफ चेंज ऑफ स्पीड निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, वी एक्स इज नथिंग बट, और वी एक्स इज थ्री, सो इसको इस तरीके से लिखने के बजाय लेट्स टॉक अबाउट वेलोसिटी वेक्टर इटसेल्फ। सो वेलोसिटी वेक्टर क्या होगा, इट इज इक्वल टू वी एक्स आई कैप प्लस वी वाई जे कैप, और मैं इसको लिख सकता हूं थ्री आई कैप प्लस फोर जे कैप, ओके। एंड नाउ एक्सेलरेशन वेक्टर को मैं लिख सकता हूं सिंपली टू आई कैप प्लस वन जे कैप। अगर मैं ये लिख दूंगा तो क्या हो जाएगा, यहां पे सिंपली ए टेंजेंशियल, बिकॉज रेट ऑफ चेंज ऑफ स्पीड पूछा है, इसका मतलब क्या हुआ, इट इज आस्किंग ए टेंजेंशियल, और ए टेंजेंशियल कितना हो जाएगा, सिंपली ए डॉट यूनिट वेक्टर ऑफ वी, और सिंपली इन दोनों का अगर डॉट प्रोडक्ट लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री इंटू टू सिक्स प्लस वन इंटू फोर फोर अपॉन यूनिट वेक्टर, जब भी लेंगे तो थ्री स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर, और ये कितना हो जाएगा, थ्री स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर, एंड दिस इज नथिंग बट टेन अपॉन, यहां पे कितना हो जाएगा, 16 प्लस दिस इज 5, एंड देयरफॉर दिस इज नथिंग बट 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, एंड देयरफॉर द राइट आंसर इज डी। सो ऑल ऑफ यू मार्क डी इज करेक्ट, एंड क्लियरली देखो आप जैसे ही आपने इसमें कन्वर्ट कर लिया, एंड द मोमेंट यू नो द टेंजेंशियल का फॉर्मूला, यू विल डायरेक्टली गेट द आंसर, ओके। सो इट इज डेफिनेटली फास्टेस्ट फिंगर को मिलेगा, आई विल चेक द चैट एंड एक्चुअली शेयर द गिफ्ट विथ यू, ओके। चलो ग्रेट, नेक्स्ट लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके। चलो इसको करते हैं सॉल्व क्विकली। यू हैव टू फाइंड द रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑफ द पार्टिकल एट टी इज इक्वल टू 1 सेकेंड, एंड रेडियस ऑफ कर्वेचर इज नथिंग बट इट इज वी स्क्वायर अपॉन सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, एंड अगेन एंड एडवांस लेवल प्रॉब्लम, अगेन एंड एडवांस लेवल प्रॉब्लम गाइस। सो इस क्वेश्चन को करो आप एक बार, जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया है उससे हो जाएगा, बहुत जल्दी हो जाएगा, ओके। हेमंत प्रजापति आकाश, देखो टेंजेंशियल नहीं निकालना है यहां पे, यहां पे दिस इज सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, नॉट टेंजेंशियल एक्सेलरेशन गाइस, ओके। आई एम जस्ट लुकिंग एट द चैट, ग्रेट ग्रेट ऑसम गाइस, एंड इफ यू आर लाइकिंग इट जस्ट लाइक द सेशन, जस्ट गो एंड क्लिक ऑन द लाइक, एटलीस्ट सेशन तो लाइक कर दो, बहुत मेहनत करी आज लेने में, ओके ओके ओके, ऑसम ऑसम। मैक्सिम लोग गलत कर रहे हैं इसको, सो आई विल जस्ट क्विकली टेल यू, एंड दिस इज आंसर आपको खुद निकालना है, ओके okay? चलो वेलोसिटी दिया हुआ है आपके पास, वेलोसिटी इज इक्वल टू, ओके वेलोसिटी कितना है, वन आई कैप, बिकॉज वन यहां पे दिया हुआ है, एंड एक्सेलरेशन कितना दिया हुआ है, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू आई कैप माइनस जे कैप। सो कैन वी कैलकुलेट टोटल एक्सेलरेशन जो है, बिकॉज दिस इज टोटल एक्सेलरेशन, सो टोटल एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड कितना है, इट इज इक्वल टू वन स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर विच इज टू, एंड टेंजेंशियल एक्सेलरेशन वी नो द फॉर्मूला, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कितना होता है, टोटल एक्सेलरेशन डॉट वी कैप, एंड दिस विल बी इक्वल टू ए डॉट वी करोगे तो कितना हो जाएगा, आई डॉट आई विच इज इक्वल टू वन, एंड देयरफॉर वन अपॉन वेलोसिटी कितना है, ये भी कितना हो जाएगा, इट इज इक्वल टू वन, लेकिन दिस इज इनिशियल कंडीशन गाइस, नाउ दिस इज इनिशियल कंडीशन, और अगर आपने इससे कैलकुलेट किया है तो गलत हो जाएगा। इसमें क्या पूछा हुआ है, फाइंड द रेडियस ऑफ कर्वेचर एट टी इज इक्वल टू 1 सेकेंड, तो क्या होगा, वेलोसिटी हमें पता है क्या होता है, वेलोसिटी का फॉर्मूला, वेलोसिटी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी, ओके, एंड व्हेन वी अप्लाई दिस वेलोसिटी क्या आ जाएगा, इट इज आई कैप प्लस आई कैप माइनस जे कैप इंटू वन, एंड देयरफॉर दिस विल बी इक्वल टू टू आई कैप माइनस जे, एंड देयरफॉर अगर मैं ए टेंजेंशियल निकालूं इस टाइम पे तो ए टेंजेंशियल हो जाएगा ए डॉट वी, एंड देयरफॉर इट विल बी इक्वल टू ए डॉट वी, एंड नथिंग बट ए कितना है,
ए इज, ए तो कॉन्स्टेंट है, ए टाइम के साथ चेंज नहीं हो रहा, सो ए इज इक्वल टू आई माइनस जे. सो मैं कह दूंगा आई, सॉरी दिस इज आई माइनस जे, और वी कितना है, वी इज सिंपली हमें यहां पे दिया हुआ है, इट इज इक्वल टू टू आई कैप माइनस जे कैप, और इसका मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे, विच इज टू स्क्वायर विच इज फोर प्लस वन स्क्वायर विच इज वन, और इट इज फाइव. सो आप देखो कितना आ जाएगा, आई डॉट आई टू माइनस वन अपॉन रूट फाइव, एंड देयर फोर दिस इज इक्वल टू वन बाई रूट फाइव. तो आपके पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आ गया. रेडियल आप कैलकुलेट कर लोगे, अभी मैंने आपको फॉर्मूला बताया था. ओके, प्रॉब्लम वॉज नॉट विजिबल बिकॉज ऑफ द लोगो. अच्छा नहीं नहीं, लोगो का इशू नहीं है, दिख रहा है मुझे भी, प्रॉब्लम मैं देख पा रहा हूं. तो गाइज नाउ यू कैन कैलकुलेट, एंड इट इज नन ऑफ दीज, बट प्लीज गिव मी द आंसर करेक्टली. यस इट इज, यस अर्चित भट्टाचार्य, इट इज थ्री बाई रूट फाइव, एंड देयर फोर नन ऑफ दीज इज द राइट आंसर. ओके, सो नन ऑफ दीज इज द, या इट इज कैरी शितेज, बट ट्रस्ट मी दिस आर ऑल एडवांस लेवल प्रॉब्लम, एंड देयर फोर आप देखो केवल आपने स्केरी दिख रहा है, बट अगर आपको केवल एक फॉर्मूला पता है तो आप कैलकुलेशन बहुत आसानी से कर सकते हो. अगर आपको फॉर्मूला पता है तो देर विल नेवर बी अ प्रॉब्लम. ओके, लेट्स गो अहेड एंड सी एग्जैक्टली द नेक्स्ट प्रॉब्लम, एंड आई वॉन्ट एवरी वन टू आंसर दिस करेक्टली. ओके चलो, ये गलत आंसर दिया हुआ है यहां पे, फाइव रूट फाइव इज रॉन्ग आंसर गाइस, इट इज करेक्ट आंसर इज नन ऑफ दीज. सो जस्ट गो अहेड, एंड यस इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन. नाउ टेल मी दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन यहां पे. ओके, लेट मी जस्ट स्लाइड, या आई एम डूइंग इट. ओके, आई थिंक नाउ यू कैन सी इट प्रॉपरली. ओके ओके गाइस, चलो चलो चलो, लोगो हटा दिया मैंने. एवर समीर, यू सेड आई डिड द लास्ट स्टेप रॉन्ग, क्या कर दिया मैंने लास्ट स्टेप में रॉन्ग, तब तक ये आंसर करो. एवर जस्ट चेक, लास्ट स्टेप बिल वॉज करेक्ट, या दैट्स व्हाट आई एम सेइंग. ओके, लेट्स गो एंड सी द करेक्ट आंसर गाइस, इट्स अ वेरी गुड. अगेन डॉट प्रोडक्ट रॉन्ग. ओके, चेक कर लेना आप लोग गाइस, कोई नहीं, आपको मेथड पता चल गया ना. ओके, नाउ लेट्स गो एंड सी द आंसर. ऑल ऑफ यू हु आर गिविंग मी बी एज द करेक्ट आंसर, सो बी इज द करेक्ट आंसर ओवर हियर. ओके, बी इज द करेक्ट आंसर, एंड लेट्स सी हाउ टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. यहां पर क्या दिया हुआ है, एक्सेलरेशन दिया हुआ है पाई, एंड लेट मी शिफ्ट दिस. ओके, सो नाउ द एक्सेलरेशन इज गिवन एज पाई, एंड आर्क ऑफ सर्किल ऑफ रेडियस 6 meters. ओके, एंड दिस इज लाइक 6 meters इज वॉट, 6 meters इज द रेडियस, एंड देयरफॉर डायमीटर इज 12, नॉट सेंटीमीटर, इट्स 12 meters, एंड देयरफॉर यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ वॉट दिस मीन्स. इसका मतलब देख लेते हैं क्या होता है, इसका मतलब होता है एवरेज एक्सेलरेशन, और इसका मतलब होता है मैग्नीट्यूड ऑफ एवरेज एक्सेलरेशन. ओके, मैग्नीट्यूड ऑफ एवरेज एक्सेलरेशन. ओके चलो, या विशाल दिख गया मुझे, वो माइनस नहीं आएगा वहां पे, प्लस आएगा. ओके ओके ठीक है. इन द लास्ट प्रॉब्लम गाइस, यहां पे एक चीज इशू था, यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे आई माइनस और माइनस करके प्लस आ जाएगा, सो दिस विल बी इक्वल टू 3/√5, एंड अगर ये 3/√5 है देन दिस इज द राइट आंसर. ओके फाइन, डन. नाउ कम ओवर हियर, यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे अगर मैं सॉल्व करूं तो यहां दिया हुआ है एक्सेलरेशन इज इक्वल टू पाई. ओके, एंड यहां पे दिया हुआ है रेडियस इज गिवन टू यू, सो यू हैव टू फाइंड द एवरेज एक्सेलरेशन. ओके, सो एवरेज एक्सेलरेशन का फॉर्मूला जो होता है, इट्स वेरी सिंपल, इट इज वी फाइनल माइनस वी इनिशियल अपॉन टाइम टी. सो एवरेज एक्सेलरेशन इज दिस. नाउ फॉर दैट यू हैव टू कैलकुलेट वी फाइनल, वी इनिशियल दिया हुआ है कि रेस्ट पे है, और वी फाइनल कैसे हो जाएगा, वी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी.
तो इनिशियल ये दिया हुआ है जीरो, तो इट विल बी इक्वल टू जीरो प्लस एक्सेलरेशन इज पाई, एंड टी कितना दिया हुआ है, टी दिया हुआ है टू रूट थ्री सेकेंड्स, सो यहां पे मैं टू रूट थ्री सेकेंड्स कर दूंगा और यहां से डायरेक्टली मेरे पास ये आ जाएगा पाई टू रूट थ्री प्लस जीरो और माइनस जीरो, यहां पे प्लस माइनस की गलती, वी ऑलवेज शुड लुक इनटू दैट, एंड इसका मैग्नीट्यूड, सो इसका मैग्नीट्यूड एंड देयरफॉर विल गेट द आंसर एज दिस आंसर एज इक्वल टू पाई। सो ये देखते ही मेरे पास आंसर टिक कर देना चाहिए बिकॉज इस ऑप्शन में और इस ऑप्शन में कुछ भी पाई नहीं दिया हुआ है, सो वी कैन डेफिनेटली गो अहेड एंड मार्क दिस बी एज एन ऑप्शन, बट डेफिनेटली यू शुड सॉल्व फॉर दिस एंड दिस एंड टेक दिस क्वेश्चन एज अ होमवर्क बिकॉज नाउ आई एम गोइंग टू टीच यू अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर दैट। या डी कैन बी द आंसर प्रधु, डेफिनेटली डी कैन बी द आंसर, बट एज आई सेड यू हैव टू कैलकुलेट, इफ इट इज एन एडवांस यू कैन नॉट डायरेक्टली मार्क, अगर मीन्स होता तो आप मार्क कर सकते थे, एडवांस में यू हैव टू कैलकुलेट दिस मीन्स, I will tell you, this means velocity, this means average velocity and average velocity का magnitude. Now, इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब होता है average speed. So, this is average speed. Now, this is an homework and you should definitely do and complete this question as a homework. Okay? Now, let's go ahead and actually we are going, yes, it is moving in a circle. Now, we are going to do a very important concept, guys. Okay? We are going to do a very, very, very important concept and that is sliding rod. So, if you want this for me to complete this, just tell me yo. Show me yo, guys, in the chat. Agar sliding rod ka ye concept seekhna hai, to yo batao. Ye lo. Okay. Chalo, chalo, chalo. Badhiya, badhiya. एवरीवन, मतलब रुकना नहीं है आपको, कुछ भी कैसे भी करके आपको चाहिए चाहिए, भले ही वीडियो नहीं आ रहा हो, भले ही कुछ प्रॉब्लम हो, बट आपको तो लेक्चर सुनना ही है। चलो कोई बात नहीं, कर लेते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। एंड या मंजुनाथ, चलो एंड नाउ गाइस, नो चैट, अब हम चैट नहीं करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं। एक बार आपको यह पता चल गया, दुनिया की कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, ओलंपियाड लेवल तक, एडवांस तो कुछ भी नहीं है, ओलंपियाड लेवल तक आप ऐसे ही सॉल्व कर लोगे प्रॉब्लम को। तो चलो देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करेंगे। यहां पर दिया हुआ है गाइस कि एक रॉड है विच इज हिंज्ड अबाउट दिस पर्टिकुलर पॉइंट एंड दिस इज मूविंग। नाउ इस केस में क्या होगा, इफ ए रॉड इज हिंज्ड अबाउट अ पॉइंट, ओके, मीर लव फ्रॉम द एंटायर कंट्री टू यू, एंड अगर ये रॉड घूम रहा है, सो इट इज रोटेटिंग अबाउट अ फिक्स्ड पॉइंट, देन व्हाट हैपेंस इज एनी पॉइंट अबाउट ऑफ एनी पॉइंट ऑन दिस रॉड विल हैव अ वेलोसिटी विच विल बी इक्वल टू एल इंटू ओमेगा, वेयर एल इज द लेंथ फ्रॉम द फिक्स्ड पॉइंट। सो एक्चुअली क्या है, ये वाला पॉइंट अगर देखोगे तो इसकी वेलोसिटी विल बी इक्वल टू एल ओमेगा, इस पॉइंट की अगर वेलोसिटी देखोगे तो सम एल डैश ओमेगा हो जाएगा, एंड दिस एल और एल डैश इज द लेंथ ऑफ दिस पॉइंट फ्रॉम द एज। सो यहां पे क्या है, यहां पे आई कैन से दिस रॉड इज मूविंग इन अ सर्कल, सो दिस रॉड इज मूविंग इन अ सर्कल एंड ऑल द पॉइंट्स विल ऑलवेज रोटेट इन अ सर्कुलर पाथ। So, ये पॉइंट भी सर्कुलर पाथ में रोटेट करेगा, ये पॉइंट भी सर्कुलर पाथ में और ये पॉइंट भी सर्कुलर पाथ में रोटेट करेगा। द सेकेंड पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट दिस पर्टिकुलर रॉड इज कि रॉड जो है, रॉड इज अ रिजिड बॉडी एंड देयरफॉर इन अ रॉड, एंड दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, वेलोसिटी अलोंग दिस पर्टिकुलर लाइन, मतलब अगर मैं बोलता हूं ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, तो मैं बोल सकता हूं वेलोसिटी ऑफ ए with respect to B or velocity of B with respect to A along the line, along the rod, ये क्या होगा, can anyone tell me, along the rod velocity of A with respect to B or velocity of B with respect to A क्या होगा, can anyone tell me, okay Akash, Sai, Manjunath, Rekha, great guys, this will be equal to zero,
ओके दिस विल बी इक्वल टू जीरो बिकॉज रॉड जो है कॉन्स्टेंट है. एंड नाउ आई विल यूज दिस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट इन दिस सेकेंड क्वेश्चन और सेकेंड तरीके में. यहां पे क्या है, रॉड इज स्लाइडिंग अलोंग अ फ्रिक्शनलेस वॉल एंड फ्रिक्शनलेस फ्लोर. और यहां पे अगर वी वन और वी वाई दिया हुआ है तो वी कैन फाइंड, यस रॉड लेंथ इज कॉन्स्टेंट, वी कैन डेफिनेटली फाइंड अ रिलेशन बिटवीन वी वन एंड वी कैन फाइंड अ रिलेशन बिटवीन वी वाई. कैसे, मैं ये बोल सकता हूं कि रॉड के अलोंग, मतलब रॉड के अलोंग इस डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है और इस डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है, इसका नेट जो होगा वो जीरो हो जाएगा. सो क्लियरली यहां पे दिया हुआ है कि इस डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है क्या है, इट इज इक्वल टू वी वाई. अगर ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा एंड देयरफॉर दिस इज नथिंग बट दिस इज साइन थीटा. और ये कितना हो जाएगा, दिस इज इक्वल टू वी वन कॉस थीटा. सो आई कैन क्लियरली से दैट वी वन कॉस थीटा माइनस वी वाई साइन थीटा विल बी इक्वल टू वॉट, इट इज इक्वल टू जीरो. और यहां पे अगर वी वन दिया हुआ है तो आई कैन कैलकुलेट वी वाई इक्वल टू वी वन कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा. ओके ये हम बोल सकते हैं बिल्कुल आराम से. सो दिस इज माई सेकेंड रिजल्ट, आराम से. दिस इज या दिस इज नॉट अ टफ क्वेश्चन. अभी हम जाएंगे टफ क्वेश्चन पे. अब सपोज रॉड को फ्री कर दिया, अब मेरे पास रॉड में मतलब ना वॉल है एंड इट इज केप्ट ऑन अ फ्रिक्शनलेस फ्लोर. लुक एट दिस क्वेश्चन. अब क्या है, सपोज इस पॉइंट को भी मैंने वेलोसिटी दे दिया, इसको भी मैंने वी एक्स दे दिया, इस पॉइंट की भी वेलोसिटी मुझे वी वन पता है, तो कैन वी कैलकुलेट वी वाई, यस और नो, कैन वी कैलकुलेट वी वाई. अगर यहां पे वी वन वी एक्स मुझे दिया हुआ है तो वी कैन कैलकुलेट वी वाई. कैसे, हमने बोला कि रॉड के अलोंग जो नेट वेलोसिटी है वो जीरो है. यस एवरीवन, ऑसम. सो क्या हो जाएगा, आई कैन सिंपली से वी वन कॉस ऑफ थीटा माइनस वी वाई माइनस वी वाई, और ये एंगल कितना है साइन थीटा. तो अभी हमने देखा था माइनस वी वाई साइन थीटा माइनस ऑफ वी एक्स कॉस थीटा एंड दिस विल बी इक्वल टू जीरो. तो यहां से क्या आ जाएगा, सिंपली वी वाई इज इक्वल टू, मैंने दोनों को ऐड कर दिया, सो इट विल बी इक्वल टू वी वन प्लस वी एक्स इंटू कॉस ऑफ थीटा अपॉन, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह, मतलब अगर मैं यहां बैठ जाता इसमें तो क्या हो जाता, सिंपली ये यहां पे वी वन ऐड हो जाता और ये सिंपल क्वेश्चन हो जाता कि दिस माइनस दिस विल बी इक्वल टू जीरो. एंड यू कैन सिंपली फाइंड आउट दैट अगर रॉड की वेलोसिटी इधर दी हुई है तो सिंपली यू अप्लाई दिस एंड यू कैन कैलकुलेट द आंसर. वी वाई विल बी सेम फॉर द एंटायर रॉड, नहीं वी वाई एंटायर रॉड के लिए इस पॉइंट की वेलोसिटी पूछा है. सो वी वाई इज द वेलोसिटी ऑफ दिस पॉइंट नॉट द एंटायर रॉड. ओके मंजुनाथ, वी वाई इज द वेलोसिटी ऑफ द एंड पॉइंट. ओके चलो इसके बेसिस पे अब मैं आपको क्वेश्चन देता हूं और तुरंत, अगर वी एक्स नहीं दिया हुआ है गाइस तो आसान है ना, वी एक्स नहीं दिया हुआ है तो सिंपली ये जीरो हो जाएगा एंड वी वन कॉस थीटा बाई साइन थीटा हो जाएगा. ओके ओके आई विल एक्सप्लेन अगेन. देखो मैंने आपको बताया कि रॉड के अलोंग, इस रॉड के अलोंग जो लेंथ कॉन्स्टेंट है तो जो भी वेलोसिटी सपोज दिया हुआ है, अगर कुछ नहीं होता तो रॉड नीचे की ओर गिरती और ये वाला पॉइंट इधर की ओर मूव करता. बट आई हैव गिवन इन अ क्वेश्चन दैट रॉड इज ऑल्सो मूविंग इन दिस डायरेक्शन विद सम वेलोसिटी लेट्स से वी एक्स. सो कैन यू फाइंड वी वाई इफ वी एक्स इज गिवन टू यू एंड दिस पर्टिकुलर वी वन इज गिवन टू यू. सो इफ दीज टू आर गिवन टू यू देन अलोंग द रॉड नेट वेलोसिटी इज जीरो और उससे क्या हो जाएगा, वी वन कॉस थीटा माइनस ऑफ दिस पर्टिकुलर वेलोसिटी और इसका कॉम्पोनेंट इस डायरेक्शन में, y का कॉम्पोनेंट इस रॉड के लॉन्ग और x का कॉम्पोनेंट रॉड के लॉन्ग, इसका नेट जो है वो जीरो हो जाएगा एंड देयरफॉर वी वाई विल बी इक्वल टू दिस एंड बेसिस दिस कैन यू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. अब देखते ही क्विकली बताओ मुझे आंसर चाहिए जस्ट इन वन मिनट टाइम गाइस. y माइनस वी एक्स क्योंकि वो ऑपोजिट डायरेक्शन में है हेमंत एंड ओके. सो नाउ क्विकली गाइस गिव मी द आंसर. थैंक यू तुषार. ओके ओके गिव मी द आंसर गाइस.
ओके आई एम लुकिंग एट फास्टेस्ट फिंगर आई कैन से आंसर गलत है सो क्रिएटर स्टूडियो इज द फास्टेस्ट फिंगर मनमीत इज द सेकेंड वन राजेश इज द थर्ड मनमीत यस आई सॉ योर आंसर एंड नाउ लॉट ऑफ गाइस ओके चलो देखो इसका आंसर क्विकली अगर आप देखोगे यहां पे दिया हुआ है रॉड ए बी इज प्लेस्ड अलोंग दिस रॉड की स्पीड जो है 1 मीटर पर सेकेंड है मतलब ब्लॉक इज मूविंग ब्लॉक जो है ये 1 मीटर से मूव कर रहा है मतलब ये वाला जो पॉइंट है अगर मैं ब्लॉक को हटा दूं भूल जाओ ब्लॉक एग्जिस्ट करता है तो क्या हो गया इस पॉइंट की वेलोसिटी राइट में कितनी दी हुई है इस पॉइंट की वेलोसिटी राइट में इट इज इक्वल टू 1 मीटर पर सेकेंड इफ एट एन इंस्टेंट व्हेन रॉड मेक्स एन एंगल 60 डिग्री जब रॉड 60 डिग्री बनाता है विद द हॉरिजॉन्टल एंड ए स्लाइडिंग मतलब इस एंड का जो वेलोसिटी है ये है 1 मीटर पर सेकेंड तो आपको क्या निकालना है इस पॉइंट का कॉन्टैक्ट बी की वेलोसिटी निकालनी है सो नाउ कैन यू कैलकुलेट वी वाई ओके सो वी वाई इज इक्वल टू अभी हमने निकाला 1 प्लस 1 इंटू कॉस ऑफ 60 डिग्री कॉस ऑफ 60 डिग्री अपॉन साइन ऑफ 60 डिग्री ओके सो ये कितना हो जाएगा दिस विल बी इक्वल टू 2 कॉस 60 इज हाफ एंड साइन 60 इज √3/2 सो दिस विल बी इक्वल टू ये हो जाएगा 2/√3 ओके सो कई लोगों ने इसलिए ये देख के ये आंसर बोला बट मैंने आपसे क्या पूछा था सुप्रिया देर इज अ लैग ऑन द चैट ये जो व्हाइट बोर्ड है इस पर लैग कर रहा है इसलिए मेरी हैंडराइटिंग इतनी गंदी आ रही है इतनी हैंडराइटिंग मेरी गंदी है नहीं मेरी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी है ओके सो सॉरी फॉर दैट ऑल स्टूडेंट्स सो वी वाई एंड या नॉट क्लियर डेफिनेटली सो वी वाई आपको पता चल गया 1 ये दिया हुआ है बिकॉज यू हैव टू फाइंड द स्पीड ऑफ द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बी मतलब आपको बी कॉन्टैक्ट का स्पीड निकालना है और वो कैसे निकलेगा इट विल बी इक्वल टू दिस स्क्वायर प्लस दिस स्क्वायर एंड ऑब्वियसली ये दोनों का स्क्वायर करोगे तभी वेलोसिटी आएगा एंड दैट विल बी इक्वल टू 2/3 का होल स्क्वायर मतलब 4/3 प्लस इसका स्क्वायर कितना हो गया 1 तो क्लियरली आप देखो आपने एक बार अगर आपको वो तरीका पता चल गया तो ये कितना हो जाएगा इट विल बी इक्वल टू 7/3 सो नेक्स्ट लेक्चर ऑब्वियसली आई विल टेक ऑन बोर्ड गाइज सो आई विल स्टॉप द लेक्चर ओवर हियर बिकॉज ऑफ टू मच लैग बट डेफिनेटली आई वॉन्टेड टू टेक द सेशन आप लोग एडवांस की तैयारी कर रहे हो एंड एवरी मोमेंट इज इंपॉर्टेंट फॉर यू सो जस्ट कीप वर्किंग हार्ड रिवाइज द लेक्चर बिकॉज उसमें लैग नहीं दिखेगा आपको एंड नेक्स्ट लेक्चर वॉट वी आर गोइंग टू डू इज वी आर गोइंग टू डू ऑल द ब्लॉक्स मतलब हम सारी रॉड की प्रॉब्लम विच कैन फॉल एंड वी विल एक्चुअली टॉक अबाउट ऑल प्रॉब्लम्स ऑफ रोटेशन मोशन मतलब इन्हीं रॉड्स में अगर मैंने एंगुलर वेलोसिटी दे दिया एंगुलर एक्सेलरेशन दे दिया तो क्या होगा ओके चलो गाइस सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर